तो गाइस हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं था कि रोहित भाई अपने बुलडोजर को फर्स्ट इन वर्ल्ड बनाने के चक्कर में अपने बुलडोजर में इतने बड़े बड़े 10 टायर लगा देंगे। तो राम राम भाई सारे भाई ने, स्वागत है आपका फिर से एक और न्यू मिनी ब्लॉग में। तो गाइस सबसे पहले अगर आप चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना, ब्लॉग को भी लाइक कर लेना। तो गाइस जैसा कि आप सभी ने मेरी पिछली वीडियोस में देख लिया था कि रोहित भाई अपने बुलडोजर को बनाने वाले थे फर्स्ट इन वर्ल्ड। तो गाइस फर्स्ट इन वर्ल्ड बनाने के लिए रोहित भाई बुलडोजर में लगाने वाले हैं आगे 6 टायर एंड गाइस पीछे लगाने वाले हैं 700 नंबर के 4 टायर। एंड गाइस नीसू भाई का जो न्यू सॉन्ग आया वो चैनल पर अपलोड हो चुका है, तो नीचे वाले आइकन पे क्लिक करके जल्दी जल्दी आके सॉन्ग सुनो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।